तो आज हम करने वाले हैं एक फार्टिंग प्रैंक, और जिसके लिए हम यूज़ करेंगे एक ब्लूटूथ स्पीकर और कुछ फार्टिंग साउंड्स। होप यू गाइस लाइक इट। आप चलो तो मुझे भी बता देना। डू यू नो अबाउट? सही है भाई, ऐसे मजाक कर। यार एक मिनट, तुम्हें उसके बारे में पता है? पहले तो बीच वीडियो बना दे। मुझे डर लग रहा है यार, लिटरली मुझे अब डर लग रहा है, मुझे डर लग रहा है यार।